हाय फ्रेंड, आप सभी लोगों को एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, हमारे आसपास में बहुत सारे पेड़ पौधा पाए जाते हैं, जड़ियाँ बूटियाँ पाई जाती हैं, वनस्पतियाँ पाई जाती हैं जो बहुत सारे बीमारी को चुटकियों में खत्म कर सकती हैं, लेकिन जानकारी न होने की वजह से हम इनका फायदा नहीं ले पाते। तो दोस्तों, हमारे इस चैनल का मकसद है हमारे आसपास में पाए जाने वाले पेड़ पौधों की, जड़ियों बूटियों की जानकारी आप लोगों को शेयर करना। मैं छोटे छोटे वीडियो बना करके हमारे आसपास में पाए जाने वाले पेड़ पौधों की, जड़ियों बूटियों की, वनस्पतियों की औषधि गुणों की जानकारी शेयर करता हूँ। दोस्तों, हमारे वीडियो में दिखाया जा रहा है जो पौधा आप देख सकते हैं ना, इसे कटेरी के नाम से जानते हैं, कई जगह इसे कंडकारी भी बोलते हैं, भटकटिया भी बोलते हैं। दोस्तों, आपके इसे कौन से नाम से जाना जाता है हमें कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि दोस्तों आपके एक कमेंट हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। कटेरी की बात करूँ तो दोस्तों बहुत ही आसानी से, अगर आप ग्रामीण इलाकों में रहते हैं तो खेतों में देखने को मिल जाते हैं। ये सड़कों के किनारे पर बहुत ही आसानी से बिना उगाए ही ये उगा हुआ मिल जाते हैं। दोस्तों, औषधि गुणों की बात करूँ इसके, तो ये बुखार को ना मिनटों में खत्म कर देता है। जी हाँ दोस्तों, इसके जो जड़ होते हैं और गिलोय एक जो कहा दोस्तों बेल की तरह पत्ते होते हैं, तो इसके जड़ और गिलोय के जो पत्ते होते हैं उसके जड़ को मिला करके अगर गर्मा करके है ना, इसका दोनों का जड़ मिला करके गर्मा करके इसका काढ़ा पिया जाए तो दोस्तों पसीना आकर के बुखार खत्म हो जाता है। किसी भी तरह के बुखार हो दोस्तों, कम से कम 15 से 20 मिनट के भीतर में जड़ से खत्म हो जाते हैं, बुखार उतर जाते हैं। इसके साथ ही दोस्तों ये पथरी की बीमारी को ना खत्म करने का काम करता है। ये 2 प्रकार की होती है। हमारी वीडियो में चले जो आप कटेरी देख सकते हैं, ये 2 प्रकार की होती है। हमारी वीडियो की स्क्रीन में चले जो कटेरी है, छोटी कटेरी होती है। दोस्तों, एक जंगली कटेरी आती है जो थोड़ा बड़ा बड़ा रहता है इससे। तो दोस्तों आपको छोटी और बड़ी दोनों तरह की कटेरी लेना है, और इन दोनों को आपको लेना है दोस्तों जड़, इन दोनों का जड़ लेना है। अब इसे आपको पीस करके पाउडर रूप में तैयार कर लेनी है, और 2 चम्मच दही के साथ में 7 दिनों तक प्रतिदिन आपको खाली पेट में प्रयोग करना है। कैसा भी पथरी हो, पथरी जो होता है पेशाब के रास्ते में गल करके, यानी कि पेशाब के माध्यम से छोटे छोटे टुकड़े हो करके बाहर निकल जाते हैं। दोस्तों, ये खुद के आजमाए हुआ नुस्खे हैं। इसके साथ ही दोस्तों इसका मैं आपको छोटा सा टोटके बता रहा हूँ। जिनका गर्भधारण नहीं होते, तो गर्भधारण करने के लिए जो सफ़ेद कलर की कटेरी होती है ना, इसके जड़ को उखाड़ करके लाना चाहिए, और इसके 1 से 1.5 चम्मच की मात्रा में 5 दिनों तक ऋतुस्राव के बाद, यानी कि मासिक धर्म के 5 दिनों बाद बिल्कुल ही दोस्तों आपको आधा से 1 गिलास के दूध में इसके 1 से 2 ग्राम के चूर्ण को, यानी कि दोस्तों इसके पाउडर को डाल करके पिला देना चाहिए। गर्भधारण हो जाते हैं। इसके फलों को माथे पर, इसके फलों का लेप को माथे पर लगाने से मस्तक की पीड़ा दूर हो जाती है। जैसे तनाव के कारण माथे में दर्द हो रही, मस्तक पीड़ा हो रही, तो मस्तक की पीड़ा खत्म हो जाते हैं। नेत्र रोग में भी इसका प्रयोग करते हैं। इसके पत्ते को पीस करके लुगदी बना लेना है, और दोस्तों आपको आंखों पर बांधना, यानी कि आंख को बंद करने के बाद आंखों पे बांधना है। अगर आंखों में दर्द रहता है, सूजन रहता है, तो दूर हो जाता है। दांत दर्द को यह जड़ से खत्म करने का काम करता है, और काफ़ी सारे लोगों ने दांत दर्द को ठीक करने के लिए इसके बीज का प्रयोग किए। साथ ही साथ इसके जो जड़ होते हैं, छाल होते हैं, पत्ते होते हैं, इसका भी प्रयोग करते हैं। प्रयोग विधि ध्यान से सुनिए किस तरह से करना है दांत दर्द में, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोगों फिर कमेंट आते हैं कि सर मेरे दांत दर्द कर है, दांत दर्द ठीक करने के लिए क्या करूं। अब बहुत सारे मेडिकल दवा का प्रयोग करते हैं, कोई ऐसा नहीं मिलता। एक बार इसका प्रयोग करके देखें। तो कटेरी के जड़ लेना है, छाल लेना है, पत्ते लेना है, इस सबको काढ़ा बना करके आपको अपने मुंह को कुल्ला करना है। बिल्कुल ही दोस्तों किसी भी तरह के दांत दर्द हो, दांत दर्द खत्म हो जाते हैं। और अगर दांत में कीड़े लग गए तो दांत के कीड़े भी ना दोस्तों बाहर निकल जाते हैं। बहुत आसानी से दांत के कीड़े को यह बाहर निकालने का काम करता है। छोटा छोटा कीड़े जो होते हैं ना दांत दर्द करने वाले, वो भी बिल्कुल आसानी से निकल जाते हैं। लेकिन दोस्तों इसके पानी को कम से कम 5 से 10 मिनट तक आपको अपने मुंह में दबा करके रखनी, फिर आपको कुल्ला करनी है। इसके साथ ही दोस्तों ये बालकों में होने वाले हर तरह की खांसी को खत्म करने का काम करता है। इसके जड़ के 1 ग्राम चूर्ण को मधुरस के साथ, यानी दोस्तों हनी के साथ में मिला करके, शहद के साथ में मिला करके बालकों को चटाना चाहिए। किसी भी तरह के सर्दी खांसी जुकाम हो खत्म हो जाते हैं। तो दोस्तों ये थे छोटी सी जानकारी कटेरी की, जो कि हमारे आसपास में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। मैं आप लोगों के साथ में शेयर किया। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।